हेलो दोस्तों, ये है इलेक्ट्रोलक्स का पीसीबी फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग। इसको हम रिपेयरिंग करने वाले हैं। इसका ये ट्रांसफार्मर जला हुआ है और छोटा वो जो ट्रांजिस्टर है वो भी जला हुआ है। इसको हम पहले खोल लिए पेचकस से, आसानी से खुल जाता है। ये ख़राब है, ये जल गया। उसके बाद ट्रांसफार्मर जल गया। पेचकस से ये स्क्रू ड्राइवर से निकाल लो, जो भी बोलते हो आप। इसे करके आराम से करके निकाल लो, कहीं टूटेगा फूटेगा नहीं। और इसको हम रिप्लेस करेंगे ट्रांसफार्मर और इसका छोटे वाला ट्रांजिस्टर, उसका वीडियो डालेंगे। पहले आप लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो, जो कि आगे चल के आपको और भी वीडियो देखने के लिए मिले। और ये देखो पीछे का, फिलहाल ये खराब है, ये खराब है। ये दोनों का दोनों चेंज होगा। उसके बाद हम इसको डायरेक्ट लगा के देखेंगे ये ऑन हो रहा है या नहीं। ऑन हो गया तो माशाल्लाह बढ़िया। इसका ये पीसीबी फ़िलहाल अभी मार्केट में अवेलेबल नहीं है। इसको खोलना कीजिए और ये पेचकस से ऐसे करके निकाल लो और इसको ऐसे करके आराम से निकल जाती है ये। और लगाने के टाइम में इसमें एरोलेट लगा देना, जो कि वाटर प्रूफ हो जाएगा। ये दिख रहा है, ये बाद में हम लोग इसको चेंज करके देख